दोस्तों आने वाली दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। तो दोस्तों अगर दिवाली हम दिए जलाते हैं, पटाखे जलाते हैं और इन पटाखों को बनाने के लिए कितनी सारी प्रोसेस है, कितनी सारी मेहनत है, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो एक पटाखे को बनाने में कितनी ज़्यादा मेहनत लगती है, कितने लोग लगते हैं, इस सब कुछ दिखेंगे। इस आदमी की कंडीशन आप देख सकते हैं। ये एक स्काई शॉट बना रहे हैं, जिसको बनाने में कितना सारा प्रोसेस है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इनकी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी बनता है। धन्यवाद।